हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है DRX फार्मेसी में। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं स्कोरिल LD सिरप के बारे में। ये फ्रेंड्स 100 ml में आपको मार्केट में मिल जाएगी। काफ़ी बढ़िया सिरप है। इसकी MRP की बात करें तो 132 रुपये में आपको मार्केट में मिल जाएगी। काफ़ी बढ़िया सिरप है दोस्तों। इसके वर्क के बारे में अगर हम बात करें तो ये सूखी खांसी जो होती है, कफ के साथ जो खांसी आती है, कफ के साथ अगर हमें खांसी आ रही है उस कंडीशन में इसको हम ले सकते हैं। काफ़ी बढ़िया ये वर्क करती है। कफ के साथ अगर खांसी आ रही है, फेफड़े में कफ जमा हो गया है तो उस कंडीशन में काफ़ी बढ़िया वर्क करता है। इसका फार्मूला आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, काफ़ी बढ़िया फार्मूला है फ्रेंड्स। काफ़ी बढ़िया सिरप है ये खांसी के लिए। अगर कफ के साथ खांसी आ रही है उस कंडीशन में आप इसको ले सकते हैं अपने डॉक्टर साहब की सलाह से। काफ़ी बढ़िया इसका रिज़ल्ट देखने को मिलता है। ये कफ को बाहर निकालती है। आँखों में हमारे पानी आ रहा है, सर दर्द हो रहा है, उस कंडीशन में भी ये काफ़ी बढ़िया वर्क करती है। तो फ्रेंड्स, आई थिंक आप लोग समझ गए होंगे। फ्रेंड्स, इसके डोज के बारे में बात करें तो एडल्ट में ये 2 चम्मच सुबह 2 चम्मच शाम इसको ले सकते हैं। और इसके दुष्प्रभाव के बारे में अगर बात करें तो अगर इसके कोई भी दुष्प्रभाव आपको नज़र आते हैं, जैसे शरीर में चकत्थे, खुजली या फिर ऐसा कुछ भी नज़र आए, तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से तुरंत संपर्क करें। फ्रेंड्स, इस तरीके से ये सिरप वर्क करती है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप लोग चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लिया करिए, इससे एक मोटिवेशन मिलता है। और आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं, उसकी रिप्लाई देने की हम कोशिश ज़रूर करेंगे। इसी के साथ दोस्तों वीडियो को ख़त्म करते हैं। जय हिंद।